ये मेरे बेटे को कैसे बता रहा है कि उसे भूख लगी है। हमने इसका खाना रखा है, यहाँ इसका खाना रखा है दही चावल, पर ये इसे टच भी नहीं कर रहा है इसे ना सिर्फ मीट खाने की आदत लगी है। अभी बहुत तेज भूख लगी है इसे, बट ये नहीं खाएगा, इसे नहीं खाएगा क्योंकि इसे मीट खाना है। और ये इसे को यही कह रहा है कि मेरे लिए ना मीट लेकर आ, नहीं तो अंडे लेकर आ। देख लो आप।